हाय गाइस, वेलकम टू द TNG रिव्यूज। आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे और फर्स्ट लुक देखेंगे मी A1 की। ये फोन आपको 14,999 रुपए में फ्लिपकार्ट पे अवेलेबल है। तो आइए जल्दी से खोलते हैं इस बॉक्स को और नजर डालते हैं इसकी स्पेसिफिकेशंस पे। बॉक्स में सबसे पहले हमारे पास फोन है। हमारे पास ब्लैक कलर अवेलेबल है, वैसे आपको इसमें रोज गोल्ड कलर और गोल्ड कलर भी अवेलेबल है। अभी हम इसको साइड पे रखते हैं। ये हमारी इजेक्शन पिन। दिस इज द USB केबल। हमारे पास इसमें टाइप C केबल है। इसके साथ ये है हमारे यूजर गाइड और वारंटी कार्ड्स एंड दिस इज द पावर अडेप्टर। ये एक फास्ट चार्जर है। आइए डिवाइस की प्रोटेक्टिव फिल्म उतारते हैं और इसके डिजाइन पे नजर डालते हैं। आप देख सकते हैं ये एक फुल मेटल बॉडी फोन है और इसका वेट 165 ग्राम है और ये सिर्फ 7.3 mm थिक है। इसके फ्रंट में हमारे पास 2.5T ग्लास यूज किया गया है और इसके बैक साइड में हमारे पास मैट फिनिश है जो कि फिंगरप्रिंट रेजिस्टेंट है और इसके अंदर हमारे पास स्मूथ राउंडेड एजेस हैं। आप इस फोन को सिंगल हैंडेडली यूज कर सकते हैं और ये काफी लाइट वेट लगेगा आपको होल्ड करने में और इजी टू यूज लगेगा। ओवरऑल फोन की फिनिश एंड लुक इज गुड। अब अगर हम डिवाइस के बटन्स एंड इंटरफेस की बात करें तो फ्रंट में हमारे पास 5 मेगापिक्सल का कैमरा है, उसके साथ ईयरपीस। नीचे हमारे पास 5.5 इंच HD डिस्प्ले है और उसके नीचे 3 बटन्स हैं, जिसमें से एक आपका होम बटन, एक बैक बटन और एक मल्टीटास्किंग बटन है। ये तीनों इन स्क्रीन टच बटन्स हैं। फोन की राइट साइड में हमारे पास पावर बटन है, उसके ऊपर वॉल्यूम रॉकर्स। लेफ्ट साइड में हमारे पास हाइब्रिड सिम स्लॉट है, जिसके अंदर आप 2 सिम कार्ड डाल सकते हैं या फिर एक सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड डाल सकते हैं 125 GB तक का। नीचे की साइड हमारे पास स्पीकर्स हैं, USB टाइप C पोर्ट है, माइक्रोफोन है और 3.5 mm हेडफोन जैक। डिवाइस के ऊपर की तरफ हमारे पास सेकेंडरी माइक्रोफोन है और उसके साथ इंफ्रारेड ब्लास्टर। डिवाइस की बैक साइड में हमारा डुअल कैमरा सेटअप है, जिसके अंदर आपके 2 कैमरास हैं, दोनों 12 मेगापिक्सल के और उसके साथ LED फ्लैश, नीचे फिंगरप्रिंट सेंसर और नीचे की साइड हमारा MI का लोगो। आइए डिवाइस को ऑन करते हैं और इसके बाकी फीचर्स पे नजर डालते हैं। इसके डिस्प्ले की अगर हम बात करें तो इसके अंदर 5.5 इंच फुल HD डिस्प्ले है और उसके साथ आपको गोरिल्ला ग्लास 3 की प्रोटेक्शन मिल रही है। इसकी पिक्सल डेंसिटी 403 ppi है और इसके अंदर 450 निट ब्राइटनेस है, मतलब आप इसको इजीली सनलाइट में भी यूज कर सकते हैं और इसके कलर्स काफी ब्राइट एंड शार्प हैं। अगर हम इसके प्रोसेसर की बात करें तो इसके अंदर ऑक्टा कोर स्नैपड्रैगन 625 प्रोसेसर है, जिसके अंदर एडर्नो 506 ग्राफिक्स यूज किए गए हैं और इसके साथ आपको एंड्रॉइड 7 मिल रहा है, जिसको आप अपग्रेड कर सकते हैं आगे भी। और अगर ओवरऑल बोले इसके प्रोसेसर की बात करें तो ये काफी हाई परफॉर्मेंस फोन है और इसकी पावर एफिशिएंसी भी बहुत अच्छी है। इस डिवाइस के अंदर आपको 4 GB रैम मिल रही है और 64 GB इंटरनल मेमोरी, जिसको आप अपग्रेड कर सकते हैं 128 GB तक। और अगर हम यूजर अवेलेबिलिटी रैम की बात करें तो आपको इसके अंदर 2.5 रैम फ्री मिल रही है और 58.24 GB इंटरनल मेमोरी। अब इसके अगर कैमरा की बात करें तो वो इसका मेन फीचर है। इसके अंदर डुअल कैमरा सेटअप यूज किया गया है, जिसमें से एक कैमरा आपका 12 मेगापिक्सल का है, जिसका अपर्चर साइज f2.2 है। उसके साथ उसमें वाइड एंगल लेंस दिया गया है डुअल टोन फ्लैश के साथ और सेकंड कैमरा भी हमारा 12 मेगापिक्सल का है, जिसका अपर्चर साइज f2.6 है। उसके साथ इसमें 2x ऑप्टिकल जूम दिया गया है, फेस डिटेक्शन ऑटो फोकस, लो लाइट फोटो फंक्शन, HDR शॉट, पेनोरमा शॉट, फेशियल रिकॉग्निशन फंक्शन और इसमें आप 4K रिकॉर्डिंग और स्लो मोशन रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। फ्रंट में हमारे पास 5 मेगापिक्सल का कैमरा है, जिसका अपर्चर साइज f2 है। उसके साथ आपको फेशियल रिकॉग्निशन फीचर भी मिल रहा है। इस डिवाइस के अंदर आपकी 3000 mAh की बैटरी है, उसके साथ आपको एक फास्टर चार्जर मिल रहा है USB टाइप C पोर्ट का। तो गाइस ये था हमारा फोन। देखने में ओवरऑल ये फोन काफी अच्छा है। इसका हम कंप्लीट रिव्यू जरूर बनाएंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक करें इस वीडियो को, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।